ज़रा आ जाए। ज़रा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। किचन विद ज़ारा में आप सबका वेलकम है। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज जी ईद से पहले का ये व्लॉग है और आज मैं इसको अपलोड कर रही हूँ। और एक दिन पहले हम गए थे आइकिया पे और उसी का ये व्लॉग है। और हम लोग आइकिया से जाएंगे, कारपेट लेंगे और आप लोगों को भी साथ साथ दिखाएंगे आइकिया पे क्या क्या है। और कारपेट की भी वैरायटी जो भी है, रग टाइप हमने कारपेट लिया है तो बहुत ही मज़े की वैरायटी है, बहुत ही कलरफुल और बहुत ही प्यारे डिज़ाइंस में वहाँ पे कारपेट अवेलेबल थे। हम लोगों ने भी एक वहाँ से परचेज़ किया और आप लोगों को भी हम लोग दिखाएंगे कि वहाँ पे किस तरह के हैं। तो आप लोग वीडियो को जो है वो स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और बहुत ही मज़े की वीडियो है और आई होप आपको पसंद आएगी। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी देखें।
जी, तो हमने जो सामान ख़रीदा था IKEA से वो सारा सामान मैंने अभी गाड़ी में रख लिया है और आज का व्लॉग बस यहाँ तक ही था। आई होप आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप लोगों को हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो काइंडली आप हमारे चैनल किचन विद ज़ारा को सब्सक्राइब कर लें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ हमारी वीडियोज़ को शेयर करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो एंड अल्लाह हाफिज़।